Good afternoon, all of you. I have the honor and privilege of introducing Dr. Anshu Priya, who has got the All India 16th rank this year. Thank you. And she attended the general studies classes in 2019-20 in this very classroom. And she has got the second highest score in the interview this year, 204 marks. In fact, for her achievement, she is very humble and polite. She readily agreed to come and share her experience of having prepared for this exam with you. And she has also agreed to give few tips how to integrate your class notes with your self-study. That's very important fact. And she will talk to you for about an hour, sharing her experience of having prepared for this exam. Thereafter, she will take a question and answer session with you. You can ask your specific questions and get them clarified. So, Dr. Priya, that the stage is set for you now. You can address them. Thank you very much. Thank you so much, Ravindran sir, for giving my introduction to this class. First of all, you know, this is the classroom where I attended my GS. I think it was in 2019-20. So my batch got disrupted because of COVID. Okay. And I had some, I think, 10 or 12 classes left. But the institute organized those classes online. And finally, I was able to complete all my classes. So I am a student of general studies over here. And I come from an entirely different background, right? I am a doctor by profession. So I'll give you first of all a brief introduction about me. I am a native of Munger in Bihar. And I have done my schooling in Bihar. Then I got into All India Institute of Medical Sciences, Patna. I did my MBBS from there in 2019. I did my residency from there. And then I came to Delhi. I did my second residency from AIIMS, Delhi. Okay, and then I gave my initial attempts. This is my third attempt. And I gave my initial attempt with my job. So I've worked in COVID quite a lot. But in this attempt, since I was not clearing my prelims earlier, in my last two attempts, I have not cleared my prelims. So then I came back and made sure that this time I am giving a very wholehearted effort to my exam. And I got 16th rank. And I will get into the service that I want, which is Indian Administrative Services. So this was a brief about me. And now, since all of you are over here, you know, gearing up for your future, and you also want to, I mean, I'm sure that all of you have some service in your mind, whatever it is. So I believe that a foundation is very, very important for this examination. Right. So you can be somebody like me who has taken completely a U-turn. The last time I read something about history, geography, or whatever is pertinent for this examination was, you know, way back in 2009-10. And after that, I had absolutely no touch. So I picked it up in 2019. But let me tell you, I will not simplify this process. It is very difficult. Right. It is not something which can be done in 6 months or maybe 1 year. So from 2019 to 2022 June, this is where I'm standing in front of you. And even today, if you ask me to attempt the paper that came yesterday, I don't know if I would have been able to qualify. So this is how unpredictable this exam is. It is a difficult process. Everybody takes time. तो कोई भी अगर आपको आके ये कहता है ना कि 6 महीने में कर लिया, 8 महीने में कर लिया, तो मत सुनिएगा, है ना। आप समय लीजिए अपना, आपको जितना समय लगता है, 1 साल 2 साल अच्छे से आपको तैयारी करनी है और तब एग्जाम को देना है। और दूसरी चीज ये है कि प्रीलिम्स जब आप दे दें, उसके पहले एक सब्सटैंशियल पोर्शन मेंस का आपका कवर होना चाहिए। देखिए, जैसा पेपर आ रहा है, आपने कल, हाउ मेनी ऑफ यू हैव सीन, आई एम क्वाइट श्योर दैट मोस्ट ऑफ यू हैव सीन योर पेपर्स, राइट। तो जिसने भी पेपर देखा है, आपको पता होगा कि यू नो एवरी ईयर एक लेवल तो ऊपर ही है,
राइट पिछले साल की तुलना में आप करेंगे देन लेवल गोज अप एवरी ईयर. सो प्रीलिम्स क्लियर करना अपने आप में आई थिंक दिस डेज इज आई डोंट नो व्हाट वर्ड टू यूज फॉर इट, मतलब मैं मुझे लगता है कि इट्स एन अपॉर्चुनिटी फॉर यू टू गिव मेंस. एंड ट्रस्ट मी मेंस इज दैट स्टेज ऑफ दिस एग्जाम जहां आपने मेहनत अगर की है तो दैट विल गेट रिफ्लेक्टेड. मेंस में इट इज नॉट दैट अनसर्टेन. आई डू बिलीव दैट एट इन ऑल स्टेजेस ऑफ दिस एग्जामिनेशन यू डू हैव अनसर्टेनिटीज, बट मेंस इज वन सच स्टेज वेयर द अनसर्टेनिटी इज क्वाइट लेस, है ना. सो मेक श्योर कि प्रीलिम्स को देने के पहले मेंस का एक लार्जर चंक एटलीस्ट जो प्रीलिम्स से ओवरलैप करता है वो आपका कंप्लीट हो. तो मैं आपको ये बताऊंगी कि फर्स्ट अटेम्प्ट तो आई गेव विथ माय कॉलेज इन 2019. सो ऑफ कोर्स दैट टाइम आई वाज नॉट प्रिपेयर्ड, सो आई विल नॉट टॉक अबाउट दैट अटेम्प्ट. 2020 आई थिंक आई वाज क्वाइट प्रिपेयर्ड, बट देन आई डिड अ मिस्टेक. आई डिड नॉट पे अटेंशन टू सीसैट. I was also working at that point of time. So I thought that, okay, I'll go to the examination hall and clear CSAT. It did not happen. Last year, I remember I had 105 marks in GS1 of prelims. The cutoff was, I think, 92 ke aaspaas tha general ke liye, right? So you see, I had a lot of marks above the cutoff. I did not clear CSAT by one mark. Okay, so I did not clear prelims. I remember that I was preparing for my mains. When the results came out, and we don't check na, abhi do saalon se CSAT ka paper thora tough hua hai. Uske pehle to it was quite doable. So nobody used to check. So I came back after my prelims. I checked my GS1. I thought ki theek hai, ye to ho jayega, achhe se ho jayega. Aapne dekh, kai baar abhi na answer key mein bhi kaafi differences hote hain, hai na. To us samay hamare 110 112 ban rahe the, baad mein wo UPSC ne kuch questions cancel kiye to 105 ho gaye. So it's a different matter, but CSAT to check bhi nahi kiya thinking ki ho jayega. I remember 19th October ko result aaya tha prelims ka, and I checked my name, it was not there. I was reading geography for mains. So I got ki, how did it happen? I was quite sure about GS1. So then I took out my CSAT paper. I checked it from some credible source, I think. So I got to know that, yes, I was not clearing. So that is how, you know, unpredictable this exam is. And I think the lowest phase of my preparation was then, when I was not able to write mains just because I did not clear CSAT by just one mark. So, of course, but I think that was somewhere a blessing in disguise. Because then I got a lot of time to prepare for mains. तो मैं आपको यही बोलूंगी. I remember एक अक्षत जैन सर का नाम आपने सुना होगा. 2018 में एग्जाम था, 2019 बैच है सर का. तो सर की सेकेंड रैंक आई थी. तो उन्होंने अच्छी बात कही थी कि प्रीलिम्स नहीं क्लियर हुआ तो वो अच्छी बात है कि आपको एक पूरा समय मिला 1.5 साल का अच्छे से तैयारी करने का. तो दैट इज वॉट आई थॉट. मैंने आई थिंक आई टुक अ ब्रेक ऑफ 1 week. आई वॉज नॉट इन द स्टेट टू स्टडी. And then I again, but I came back. उसके बाद मैंने कभी नहीं सोचा कि CSAT नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ, किस्मत खराब है, कुछ और कर लेते हैं, है ना. तो उसके बाद आई जस्ट प्रिपेयर, आई स्टार्टेड प्रिपेयरिंग अगेन. दिस टाइम आई टुक CSAT वेरी सीरियसली. यू कैन टेक द हेल्प ऑफ अ टीचर, यू कैन टेक द हेल्प ऑफ एनी कोचिंग, डू वट एवर इट टेक्स. इफ यू आर स्पेंडिंग सो मच टाइम, रिसोर्स एंड मनी इन दिस एग्जाम, इफ यूर बैकग्राउंड इज नॉट CSAT, इफ यू आर समबडी लाइक मी फ्रॉम अ बायो बैकग्राउंड, नो टच विद मैथ्स, इफ यू वॉन्ट एनी हेल्प टेक इट फ्रॉम, आई थिंक वाजीराम ऑल्सो हैज, नो इट हैज, अभी है ना, हाँ. एंड आफ्टर दैट इस साल CSAT आई डिड इट वेरी नाइसली. मतलब मैंने बिल्कुल, आई एम अश्योर्ड दैट आई एम, when I will come out of the exam hall, at that point of time, I was confident that I will clear CSAT. So I used to practice CSAT daily for 1.5 hours, for at least, ek saal, yes, almost 1 year. Our exam got delayed again because of COVID. So for 1 year, I practiced. And then this time, while I came out of my both papers in prelims, I was confident. Paper 1 to pichle saal hi achha hua tha, to is baar mujhe laga ki theek hai, utne hi marks hai mere, almost 105 ke hi aaspaas hai is baar bhi prelims mein. Aur jo main jo CSAT hai wo maine check nahi kiya aake fir se, lekin is baar isliye nahi check kiya, sorry, because I was quite sure ki is baar ho jayega, kyunki wo practice karke rakhi hoti hai. To wo aapko pata hota hai ki aapne kitni practice kari hai aur exam mein aapka kya result aayega mostly. जब प्रीलिम्स आपने दे दिया तो मैंने, चूंकि
प्रीलिम्स की तैयारी काफी हद तक 2020 में ही कर ली थी. आई हैड प्रिपेयर्ड एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. सो दिस टाइम प्रीलिम्स वाज नॉट दैट बिग अ हर्डल फॉर मी. सो 1 month बिफोर माय प्रीलिम्स आई स्टार्टेड विथ माय मॉक टेस्ट, माय फुल लेंथ टेस्ट सीरीज फॉर प्रीलिम्स एग्जामिनेशन एंड आई क्वालिफाइड. बट फ्रॉम अक्टूबर 2020 टिल द टाइम आई गेव दिस ईयर्स प्रीलिम्स आई फोकस्ड अ लॉट ऑन मेंस. माय ऑप्शनल इज मेडिकल साइंस बाय द वे. It's a tough optional. You don't get that higher marks. My marks in mains are a little bit lower because of it, because I have just 260 marks, which is quite decent for medicine as well. So medicine is not that high scoring. It has to be remembered a lot. तो मैंने काफी उसका भी आई रिमेम्बर दैट मैंने 3-4 बार रिवाइज किया. मेरे पास समय था क्योंकि, है ना. तो मैं आपको ये नहीं बता रही कि मेरी जर्नी कैसी थी. मैं आपको एक मैसेज ये दे रही हूँ कि आप समय दीजिए. इस एग्जाम में समय लगता है. It takes time. So please give yourself time. I luckily got that time to revise my optional, to revise my GS, complete all my topics of mains before my prelims. So in that period of prelims and mains, when I had to, you know, actually prepare for mains, those 80 days, I think it is very crucial. Very, very crucial. And you don't get more than 85-86 days, right? So, उस दौरान जो है आपको revision पे ज्यादा focus करना है. देखिए कुछ लोग जो है वो mains की तैयारी उस दौरान भी करते हैं. So, I salute them for their resilience. But if you are somebody like me, I take time to pick up things. तो मुझे थोड़ा time लगता है. But एक बार मैं समझ जाती हूँ तो I remember it. So if you are somebody like me, please make sure that आपने mains का substantial portion जो है वो prelims के पहले खत्म किया है. Prelims और mains के बीच में revise कीजिए, answer writing की practice कीजिए और short notes बनाइए. आप जो short notes बनाएंगे mains में, मैंने prelims के लिए कोई short note नहीं बनाई थी. I made it for mains and in my mains preparation during the last day, 7th of January से exam started. So I believe that 1st of Jan के around से whatever short notes I had prepared, उसको मैंने अच्छे से revise किया. In fact, आप जब mains का exam देने जाएंगे तो दो papers के बीच में भी आपको 1 घंटे का यू नो टाइम मिलेगा, 1-2 घंटे का. तो मैंने मोस्टली लोगों को कुछ पढ़ते ही देखा है. आई हैव सीन वेरी फ्यू पीपल रिलैक्सिंग. इफ यू वॉन्ट टू रिलैक्स यू मे रिलैक्स, बट देन योर शॉर्ट नोट्स विल बी वेरी हैंडी. सो उसको रिवाइज कीजिए. लास्ट के दिनों में शॉर्ट नोट्स को बनाइए और प्रीलिम्स और मेंस के टाइम को मेजर आपको आंसर राइटिंग पे फोकस करना है. आपको टेस्ट देने हैं. अब इसी से रिलेटेड द सेकंड क्वेश्चन इज व्हेन टू प्रैक्टिस आंसर राइटिंग. सो आई एम नॉट समबडी हु डिड डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस. ओके, सो आई वुड लाइक टू से दिस एट द वेरी आउटसेट. आई हैव माई ओन रीजंस फॉर इट. माई फर्स्ट रीजन इज दैट because I believe ki after you have completed at least some amount of your syllabus, only then you should, there is no need to write. Somebody is writing. Are you writing what I'm saying? You want to write? Okay, go ahead. आप सुन लीजिए बस. And please curate it according to your own. अभी कई लोग आएंगे यहाँ पे बोल के जाएंगे, you know, being I was there sitting just like you. It does not matter whether I was a doctor. When I was sitting here, I felt my whole life is non-existential. मैंने कुछ अचीव नहीं किया है. आपके जैसे ही मैं बैठती थी. मेनी पीपल यूज टू कम एंड से, मेनी पीपल विल कम एंड से. आप वो लीजिए जो आपको सूट करे, ठीक है. तो डोंट गेट बॉग डाउन बाय व्हाट आई से. इफ यू वांट टू नोट डाउन, ऑफ कोर्स यू कैन. सो व्हाट आई वांटेड टू से कि जो आंसर राइटिंग की बात मैं कर रही थी, सो मैंने नहीं करी थी डेली आंसर राइटिंग. उसका कारण ये था कि आप कुछ सिलेबस कंप्लीट कीजिए पहले, ठीक है. मैं क्या करती थी मैं आपको बताऊंगी. तो मैंने टेस्ट सीरीज जो है वो 2019-20 के अराउंड ही ज्वाइन कर ली थी. तो फॉर एग्जाम्पल मैंने एक टेस्ट प्लान किया है ज्योग्राफी सेक्शनल का. 2020 जनवरी आई थिंक मैंने पहला मेंस का टेस्ट लिखा था. सो अभी वो काफी समय हो गया. 2020 के जनवरी में जैसे मैंने अपना पहला ज्योग्राफी का टेस्ट प्लान किया, तो मैं पहले 20 या 25 दिन जो है ज्योग्राफी को अच्छे से पढ़ूंगी, ठीक है. आई विल कम्प्लीट दिस इंटायर सिलेबस. उस समय तक आई रिमेम्बर कि वाजीराम में भी, बिकॉज मैंने 2019 अगस्त में ज्वाइन किया था, तो 2020 तक सब्सटैंशियल सिलेबस उन्होंने कवर कर दिया था, है ना. ज्योग्राफी वॉज ऑलमोस्ट कम्प्लीट. तो आई यूज टू यू नो कोलैबोरेट विथ वॉट आई हैड कम्प्लीटेड इन माई क्लास, राइट. सो आई रिमेम्बर दैट मैंने स्टार्ट किया जनवरी में.
And after I have read for, you know, 15-20 days, I completed geography. Now, this 15-20 days is not from the initiation. आप समझ रहे हैं? एक बार तो आपने क्लास के साथ पढ़ा उसको ना, डेली जो क्लास में पढ़ा रहे हैं ज्योग्राफी, आप रूम पे गए, आपने एनसीईआरटी खोली, आपने क्लास के नोट्स खोले, मनोजा सर, शिवरपित सर, दे मस्ट बी टीचिंग यू राइट नाउ ज्योग्राफी, है ना? तो दे आर वेरी वेरी गुड नोट्स, वेरी कॉम्प्रिहेंसिव, एंड दोज टीचर्स आर ऑल्सो वेरी गुड. सो आई रिमेंबर दैट यू नो आई यूज टू गो बैक टू माई हाउस और जो दिन में पढ़ाया वो मैंने रिवाइज कर लिया. तो ज्योग्राफी में पिछले 8-9 महीने से पढ़ रही थी, तो मेरा जो बेसिक था वो क्लियर हो गया. अब अगर मुझे जनवरी में ज्योग्राफी का टेस्ट प्लान करना है, तो मैं 15 या 20 दिन का टाइम लूंगी उसको पूरा कंसोलिडेट करने में जो मैंने पिछले 8-9 महीने में पढ़ा है. और तब जाके आई रिमेंबर आई गेव वन ज्योग्राफी सेक्शनल टेस्ट ऑफ मेंस, है ना? तो वो 20 क्वेश्चंस होते हैं उसमें. सेक्शनल टेस्ट जब आप देंगे तो उसमें कई सारे क्वेश्चंस यू मे नॉट नो. ओके, द रीजन इज 20 क्वेश्चंस जस्ट आउट ऑफ ज्योग्राफी दे गो इनटू अ लिटिल बिट डेप्थ. सो इट्स ओके इवन आउट ऑफ 20, इवन इफ यू आर एबल टू अटेम्प्ट 17-18, या फिर इवन इफ यू नो समथिंग अबाउट द क्वेश्चन बट यू आर एबल टू राइट एंड एबल टू कंप्लीट ऑल 20 क्वेश्चंस, इट गिव्स यू अ लॉट ऑफ बूस्ट. सो आई यूज टू गिव माई मेन्स टेस्ट एंड देन नेक्स्ट डे आई वुड गिव माई प्रीलिम्स टेस्ट, सेम ज्योग्राफी का ही सेक्शनल. ठीक है, सो दैट इज हाउ आई कोलैबोरेटेड. तो आई रिमेम्बर कि 2020 जनवरी की बात है ये, और मेरा प्रीलिम्स उस समय वाज इन जून 2020. इट गॉट पोस्टपोन ड्यू टू कोविड एंड इट वाज इन अक्टूबर 2020. तो मैंने जो है ऑलमोस्ट अप्रैल का प्लान बनाया था कि जनवरी टू अप्रैल 4 महीने में मैं जितना सेक्शनल टेस्ट मेंस का कर पाऊं रिविजन के साथ मैं उतना करूंगी. सो दिस वॉज माई प्लान. एग्जाम गॉट एक्सटेंडेड, सो माई प्लान ऑल्सो गॉट एक्सटेंडेड. And 2020 September, I suppose, you know, I started full-fledged this prelims preparation from August 2020. So, उसके पहले यानी जुलाई तक I was practicing writing answers. और मैंने सारे answers full length ही लिखा है. Sorry, full length in the sense की 20 questions 30 घंटे में, 3 घंटे में लिखा है. ठीक है, तो मैंने वो काम किया है. डेली वाली काम जो डेली आंसर राइटिंग है वो मैंने नहीं किया. बट आप में से कोई, इफ एनी वन ऑफ यू फील दैट यू नीड टू डू डेली आंसर राइटिंग, देन यू आर मोस्ट वेलकम. एंड सी आई वुड से यू वन थिंग, इस एग्जाम में आने के पहले ऑल ऑफ अस हैव गॉट सर्टेन बेंचमार्क. कुछ स्किल है जो पहले से है. अगर मैं अभी इफ आई से एनी वन ऑफ यू की राइट एन एसे ऑन समथिंग, सम ऑफ यू विल बी एबल टू राइट डिसेंट इनफ, राइट? आपका पहले स्कूल कॉलेज और उसका बैकग्राउंड ऐसा होगा ना कि आप लोगों में से कई लोग लिख पाएंगे. कुछ लोगों का ऐसा होगा ना कि आप बिल्कुल नहीं लिख पाएंगे बिकॉज आपने कभी लिखा नहीं, आप एमसीक्यू की तरफ इंक्लाइंड थे. जनरली हमारा जितना भी एग्जाम का पैटर्न है वो ज्यादा इंक्लाइंड है टुवर्ड्स एमसीक्यू एंड थिंग्स, सो हम लिखने की आदत उतनी होती नहीं है. सो आई वॉज इन दैट कैटेगरी वेयर इफ यू गिव मी समथिंग टू राइट आई विल बी एबल टू राइट वेल. सो दैट इज वाई आई डिड नॉट डू डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस. इफ यू आर समबडी who does not know how to write, who is very poor at writing, then you can pick up 2 or 3 questions on a daily basis and write answers. Current affairs ke bhi likh sakte hain, lekin sabse best hai agar aap past year question papers karein. UPSC ke prelims aur mains ke 2013 ke baad ke jo question papers hain, those are very very important. If there is one thing that is non-negotiable in this entire exam, it is the past year question papers. Pick up the past year question papers, make a copy every day after you finish certain part of the syllabus. Even if you don't want to write, 7 minutes mein one question, it is completely fine. But make sure that you scribble at least ki us question mein aap answer kya likhenge. Are you getting? For example, if there is some question on, let's say, Panchayati Raj institution, you pick up that question. माइंड में ना एक मेकअप बनाइए कि उसमें आप क्या लिखेंगे, व्हाट विल यू राइट, एंड देन टेक अ कॉपी एंड जस्ट स्क्रिबल दैट इंट्रोडक्शन में आई विल राइट दिस, बॉडी में दिस विल बी माय पॉइंट, कंक्लूजन में दिस इज व्हाट आई एम गोइंग टू राइट, एंड जस्ट डू दैट मेंटल फ्रेमिंग फॉर 2 to 3 क्वेश्चंस डेली on a continuous basis. But of course, you will be able to do this only after you have completed some part of the syllabus. Starting mein toh bilkul aapse nahi hoga. So do this. This helps you quite a lot. When you will write mains, you will come to realize that mains is not just about, just writing fast. Mains is also about thinking fast. आप कितना ज्यादा जल्दी वहां पे सोच पाते हैं. देयर इज वेरी लिटिल टाइम इन दिस इन दैट एग्जामिनेशन टू थिंक एंड राइट. हाउ विल यू डेवलप दैट फास्ट थिंकिंग प्रोसेस if you have practiced it before. So, मैंने देखा है कि लोग कई बार are focused more on the fact that writing speed थोड़ी कम है.
उसकी टेंशन आप मत लीजिए, वो जब आप प्रैक्टिस करेंगे ना, आप जब 8-10 फुल लेंथ भी लगा के जाएंगे ना, तो एग्जाम का प्रेशर इतना होता है कि पेपर आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए, हो जाएगा विथ प्रैक्टिस। लेकिन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि 3 घंटे में आप लिख के क्या आते हैं, और उसी के बेसिस पे मार्क्स डिसाइड होते हैं। एंड यू नो हाफ अ मार्क लेस इन ईच क्वेश्चन विल मेक यू आउट ऑफ द लिस्ट, बिकॉज इट कम्स आउट टू बी हाउ मच, 10 मार्क्स इन ईच पेपर ऑफ जीएस। आधा नंबर कम आया अगर एक क्वेश्चन में, तो 10 नंबर कम आएंगे, 40 नंबर कम आएंगे जीएस में, और आप बाहर हो जाएंगे। सो दैट इज हाउ माइनर द डिफरेंस इज। सो मेक दैट हैबिट ऑफ थिंकिंग फास्ट। तो कोई भी क्वेश्चन है आपको, पास्ट ईयर के क्वेश्चंस लीजिए, कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। यूपीएससी ने आपको ऑलमोस्ट 2013 के बाद के आप क्वेश्चन पेपर्स देखेंगे तो काफी क्वेश्चंस खुद दे रखे हैं, तो उनको उठाइए, उनको डेली आप लिखिए, प्रैक्टिस कीजिए। आपको नहीं आंसर पता है, जाके गूगल में उस क्वेश्चन को टाइप कीजिए, यूपीएससी लिख दीजिए, आपको 2-3 कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के अच्छे आंसर्स मिल जाएंगे, ठीक है। फिर देखिए कि उसमें क्या मटेरियल है। आप नहीं भी लिख पा रहे हैं, इट डज नॉट मैटर, आप याद कर लीजिए कि इस क्वेश्चन के भीतर मैं क्या आंसर लिखूंगा, ठीक है। एंड डू दिस प्रैक्टिस कंटिन्यूअसली। इफ यू डू दिस बिफोर यू गो टू मेंस, यू विल बी वेरी वेरी कॉन्फिडेंट। एंड यूपीएससी हैज गॉट दिस थीम, नो इट कीप्स ऑन रिपीटिंग, खासकर अब तक के मेंस के पेपर में। आई डोंट नो इफ दे डू सम चेंज लाइक दे हैव डन इन प्रीलिम्स, दैट इज अप टू द कमीशन, बट एज वी कुड सी टिल नाउ देयर मेंस पेपर जो है दैट रन्स ऑन सम क्वाइट कॉमन थीम्स, है ना। जैसे पेपर 1 में जो है ग्लोबलाइजेशन, रोल ऑफ विमेन, हाउ इज इट चेंजिंग, राइट, दिस आर वेरी कॉमन टॉपिक्स। आर्ट एंड कल्चर में भक्ति मूवमेंट, व्हाट वाज द कंट्रीब्यूशन ऑफ विमेन सेंट्स इन भक्ति मूवमेंट दे लास्ट, देन इंडियन नेशनल मूवमेंट में यू नो दे विल बी आस्किंग अबाउट मॉडरेट्स का क्या कंट्रीब्यूशन है, मॉडरेट वर्सेस एक्सट्रीमिस्ट में क्या डिफरेंस है, डिफरेंट आइडियोलॉजीज दैट प्रिवेल्ड इन इंडिया एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, हाउ डिड दे हेल्प, व्हाट वाज द सोशल इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल स्ट्रक्चर ऑफ 19th सेंचुरी इंडिया। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? दीज आर वेरी वेरी कॉमन थीम्स, एंड दीज विल ऑल कम फ्रॉम पास्ट ईयर question papers. Even if they don't repeat the question as it is, at least you will have that topic prepared. So please do past year question papers. जो ये है इसको कीजिए, उसके बाद अगर आपके पास समय मिलता है, जो नहीं मिलेगा most probably आपके initial 1-2 attempts में तो बिल्कुल नहीं मिलेगा, तो आप कुछ और कर सकते, PYQs को उठाइए, प्रैक्टिस कीजिए। आई अगेन से दिस, आपको नहीं आता है गूगल में जाइए, उसके आंसर्स देखिए, और उन आंसर्स के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स एटलीस्ट आप लिख लीजिए, ठीक है। ऑनलाइन पे आपको बहुत सारे ऐसे सोर्सेज मिलेंगे जिन्होंने इनके आंसर्स को बना के रखा हुआ है, तो एटलीस्ट उनके पॉइंट्स देखिए कि आपको नहीं पता है, ठीक है, इट्स ओके, बट यू ट्राई टू एक्सट्रैक्ट सम 5 or 6 पॉइंट्स एंड कीप दैट नोटबुक पेपर वाइज रेडी, है ना, पेपर 1 में, या फिर यू कैन डू इट सब्जेक्ट वाइज ऑल्सो, एंड कीप दैट पेपर रेडी, टाइम टू टाइम जस्ट कीप ऑन रिवाइजिंग कि ओके दिस वाज अ क्वेश्चन एंड इसमें ये पॉइंट्स है, दिस वाज अ क्वेश्चन एंड दीज आर द पॉइंट्स इन इट, एंड दैट इज हाउ दिस एग्जामिनेशन गोज। अदरवाइज लेट मी टेल यू, इफ यू थिंक दैट एनी वन डे यू विल बी एबल टू सिट एंड अटेम्प्ट दिस एग्जामिनेशन इन अ ड्यूरेशन ऑफ 3 months, इट इज वेरी वेरी डिफिकल्ट। इट इज अ वेरी ग्रेजुअल प्रोसेस, इट विल कम ग्रेजुअली टू यू। सो दैट इज वॉट आई वुड लाइक टू स्ट्रेस ऑन मेन्स। उसके अलावा मेन्स में द सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग अपार्ट फ्रॉम PYQ इज द इम्पॉर्टेंस ऑफ टेस्ट सीरीज। सो आई थिंक यू शुड टेक अ टेस्ट सीरीज आइडियली इफ यू हैव नो फाइनेंशियल कॉन्स्ट्रेंट्स। एक मेंटर का होना जरूरी है, वेन सम टीचर विल चेक इट एंड गिव इट टू यू, द फीडबैक इज वेरी कॉम्प्रिहेंसिव एंड दैट रियली हेल्प्स यू। आप खुद से इवेल्युएट कीजिए 1 दिन के बाद, और नहीं तो यू कैन ज्वाइन एनी टेस्ट सीरीज। वाजीराम आई थिंक योर कोचिंग ऑल्सो ऑफर्स, सो एनी वेयर इट इज योर विश टू ज्वाइन। जो भी फीडबैक आपको टेस्ट सीरीज में मिलता है, वट एवर फीडबैक यू गेट, प्लीज टेक इट अ लिटिल बिट सीरियसली। I have often seen that there is some relationship, at least in my case, there was a relationship between what I got in my test series and what I got in my mains overall. So I have 430 marks in GS overall. So it is a good score. Anything above 400 is a very good score in GS. It will give you a good rank. Top 100 or something like that. So please make sure that you have some sort of self-evaluation or some external evaluation. Apart from that, please revise as many number of times as you can. ठीक है, तो मेंस प्रीलिम्स के पहले मैंने आपको कहा कि आइडियल सिचुएशन वो है आपने एक बार मेंस प्रिपेयर किया हुआ है, कुछ चीजें आपने वर्ल्ड हिस्ट्री नहीं करी है, इट्स पॉसिबल टू डू इट आफ्टर प्रीलिम्स, बट इनफैक्ट एथिक्स के लिए भी मैं यही कहूंगी कि इनफैक्ट एथिक्स शुड बी प्रिपेयर्ड बिफोर यू नो प्रीलिम्स। कुछ पार्ट एटलीस्ट आपने बेसिक उसका ओवरव्यू देख रखा है, सिलेबस में क्या है आपको पता है कि इंटीग्रिटी क्या है, आपको पता है कि एप्टीट्यूड क्या है, यू नो ऑल दीज टर्म्स, सो दैट यू कैन प्रैक्टिस आंसर राइटिंग।
you know, after the prelims. So this is what you have to do for mains. I don't think I need to say you what are the sources paper-wise. I know, I think all of you know that. आपको पता है ना कि पेपर वाइज आपको क्या सोर्सेस फॉलो करने हैं. बाय द वे हाउ ओल्ड इज दिस बैच? व्हेन डिड यू स्टार्ट योर क्लासेस? 25th ऑफ अप्रैल. ओके, सो वी आर क्वाइट न्यू टू द प्रोसेस. ओके ओके, सो डू यू नो एनीथिंग अबाउट दिस एग्जाम बिफोर ऑल दिस टॉपर टॉक्स? बेसिक्स पता है आपको? दिस इज अ वेरी न्यू बैच. ठीक है, तो जो सोर्सेज है पेपर 1, 2, 3, 4 के प्रीलिम्स और मेंस के, तो मैं आपको एक मैंने क्या फॉलो किया था ना, मैं आपको एक बता देती हूँ. ठीक है, वैसे आपको ये ऑनलाइन हर जगह मिल जाएगा, सबका सोर्स सेम होता है, सोर्स डज नॉट वेरी. सो फॉर सी पॉलिटी लक्ष्मीकांत इज इम्पॉर्टेंट. आई डिड लक्ष्मीकांत अलॉन्ग विथ माई क्लास नोट्स. सो आई वॉज अ स्टूडेंट, वट एवर आई से यू एड वाजीराम्स क्लास नोट्स बाई योर ओन बिकॉज आई वॉज अ स्टूडेंट ऑफ दिस प्लेस. सो आई हैव डन देयर क्लास नोट्स ऑल्सो. सो यू डू इन पॉलिटी लक्ष्मीकांत वॉज द सोर्स. अपार्ट फ्रॉम दैट 11th और 12th क्लास की एनसीईआरटी आती है. ठीक है, तो उसको जो है आप अच्छे से पढ़िए. देर आर टू पॉलिटी एनसीईआरटीज, एक है पॉलिटिकल थियरी, सेकेंड इज वॉट इज द नेम, यस यस. सो बोथ दीज बुक्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. प्लीज रीड द कॉन्सेप्ट्स, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सेक्युलरिज्म, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सोशलिज्म, और अंडरस्टैंड इट. पॉलिटी के बाद इकोनॉमी. और देखिए, पॉलिटी और इकोनॉमी जो है, दीज टू आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर क्लियरिंग प्रीलिम्स. इवन इफ यू सी यू नो यस्टरडेज पेपर, पॉलिटी एंड इकोनॉमी वॉज क्वाइट अप्रोचेबल, राइट? Polity was, I think, quite approachable. Contempt of court, काफी news में रहा है ना, ये questions थे आपके. And economy भी was quite conceptual. And economy is one such subject ना that you will not forget if you have revised it at least once. आपने एक बार concept देख लिया ना, कि there was a question on need, I think. Real effective exchange rate क्या है, nominal effective exchange rate, and they have very fixed pattern. What will RBI do to control inflation? What will be the impact of money supply in economy? Abhi, you might not have read in the due course of time. Whatever you read here, whatever your teacher explains to you, please make sure that you know all those basic concepts well. And economy is quite good because if you get to understand it once, you will be able to do questions are conceptual. So there is no rectification as such as compared to other papers. So for economy, I did my class notes from, you know, this place, Vajiram. And then I did, I think Ramesh Singh sir ki ek book aati hai, to usko kar lijiye acche se. And uske alawa, जो इकोनॉमी की चीजें हैं उसको करंट अफेयर्स के साथ आप लिंक कीजिए. तो आपको इंस्टीट्यूट से कोई मैगजीन मिलता है तो उसको फॉलो कर सकते हैं, और व्हाटएवर यू नो व्हाटएवर मैगजीन यू लाइक आप उसे फॉलो कीजिए. एंड इकोनॉमी को ऐसे प्रिपेयर करें. साथ में देयर इज दिस 12th क्लास मैक्रो इकोनॉमिक्स की एक किताब आती है, इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट बुक. यू हैव आई थिंक दैट यस्टरडे दे गिव अ ऑप्शन, इफ द रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट इंक्रीजेस व्हाट विल बी द इंपैक्ट ऑन ट्रेड कॉम्पिटिटिवनेस, right? Have you seen the paper? Just go and see. अभी आपको नहीं पता होगा, that is de facto picked up from that NCRT. उसमें बहुत अच्छे से they have explained what is the impact of RIR and NIR on you know the trade competitiveness of a nation. So NCRT is very important. So make sure that NCRT 12th class macroeconomy you do. You need not do any other NCRT in economy. One NCRT will suffice. Polity में मैंने दो बता दिया आपको. ठीक है, उसके अलावा जो है geography है. तो ज्योग्राफी में आई थिंक क्लास नोट्स जो आपको क्लास से मिलेंगे, एंड उसके अलावा आप ये कीजिए एनसीईआरटीज जो है ज्योग्राफी की. मैंने 6 to 12 सारी एनसीईआरटीज की थी, क्योंकि 6 to 10 की एनसीईआरटीज में भी ना कुछ कुछ पॉइंट्स इंपॉर्टेंट आ जाएंगे. यू विल गेट टू नो अबाउट सम इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स, एंड आई हैव सीन देम कमिंग एज क्वेश्चंस इन पास्ट ईयर्स. सो आई डिड 6 to 12. नहीं भी करेंगे तो 11, 12 तो आपको बिल्कुल करनी है, जो वो चार एनसीईआरटीज हैं ज्योग्राफी की. सो प्लीज मेक श्योर दैट यू हैव डन देम ऑल. अपार्ट फ्रॉम ज्योग्राफी वी विल नाउ कम टू हिस्ट्री. हिस्ट्री में, मॉडर्न हिस्ट्री में स्पेक्ट्रम रिमेन्स द सोर्स, क्लास नोट्स के साथ कंबाइन कर लीजिए. एंशियंट हिस्ट्री में जो है मैंने आर एस शर्मा की किताब करी थी. दिस इज इट्स अ लिटिल बिट थिकर बुक, आर एस शर्मा. इफ यू वॉन्ट टू रीड इट, इट्स अ गुड बुक. इट विल टेक सम टाइम बट इट इज अ वेरी गुड बुक. एंड इफ यू रीड इट आपको पूरी की पूरी एंशियंट हिस्ट्री की जो एक यू नो हाउ द इवेंट्स प्रोग्रेस्ड, दैट विल बी क्लियर टू यू, राइट? और मिडाइवल हिस्ट्री के लिए आई थिंक आई हैव नॉट डन एनीथिंग अपार्ट फ्रॉम सम क्लास नोट्स दैट आई गॉट. यूट्यूब में जो कुछ वीडियोज हैं मिडाइवल हिस्ट्री के क्रम के बारे में, चीजें कैसे प्रोग्रेस हुई, तो आप वो देख लीजिए. दीज डेज दे आर फोकस्ड ऑन द अर्ली पार्ट ऑफ मिडाइवल हिस्ट्री. आर यू गेटिंग 900, 1000 AD के आसपास क्या हुआ था,
Harsha's time or Gurjar Pratiharas, we did not have that importance to these topics 3 or 4 years ago, but they focus on these early medieval topics. And later medieval jo hai, Mughal or Delhi Sultanate, usme se thoda political history yaad rakhiyega, right? Who was the founder of, yesterday they were asking one question, match the following way. And Chandelas and Gurjar Pratiharas, Raja Bhoj, they have asked. So at least make sure that founders आपको पता हो कि किस dynasty के कौन से founder थे, contemporaries आपको पता हो कि इसके contemporary में कौन था. For example, Harshvardhana was contemporary to whom? That you should know. Who was the court poet of Harshvardhana? Right? Who was the court poet of Chandragupta too? So they ask about lot about personalities these days. So make sure that you know all these points, both in ancient and in medieval history. And second thing is, know about the terms. Yesterday also they have asked 2 or 3 questions based on terms. What does this term, while I don't know from where they have asked, all those terms are unattemptable this year at least. But uske pehle I have seen that they ask terms which you can remember if you have looked at your NCERTs or if you have seen the compilation from somewhere. So make sure that you do that. Uske alawa, little bit idea about invasions. Last year they asked about Chinggis Khan. इस बार मंगोल इन्वेजन पे एक क्वेश्चन है ना, तो थोड़ा देख लीजिएगा कि गोरी गजनी कब आए थे, किसके रूल में आए थे, हु इज कंटेम्प्रेरी टू अहमद शाह अब्दाली. दे माइट आस्क यू अ क्वेश्चन नाउ, आई थिंक दे माइट आस्क अबाउट दिस आल्सो, अहमद शाह अब्दाली के टाइम में कौन था, गजनी गोरी के टाइम पे इंडिया में रूलर कौन था, हु वॉज द पैरेलल ऑफ यू नो मुगल एम्पायर वेन अहमद शाह अब्दाली केम. So have that idea. थोड़ा political history देख के जाइए, important events का chronology देख के जाइए और इसको लिख लीजिए. You take 1 or 2 days off after you have completed your ancient and medieval history and make these type of flowcharts by your own. This is only for prelims, by the way. ठीक है, mains में they don't ask these type of questions. Mains में medieval India से तो I have not seen a question from, I think last year they asked a question on Persian literature. This year they did not ask, if I am right. I don't remember now. Ancient India say they do ask a question, but that is linked to art and culture. So you can cover it from art and culture. This is for preliminary examination. If you do it, you will be in the safer zone. So do that. History I told you. Science and technology के लिए current affairs suffice करते हैं. लेकिन आप में से बहुत लोगों का bio background नहीं होगा, किसी का नहीं होगा. Is there somebody doctor? Bio? You are a doctor? Okay, very good. So you must be knowing biology. तो उनको हटा देते हैं. अपार्ट फ्रॉम दैट बायोलॉजी तो पता नहीं होगी आपको. तो बायो के लिए अभी आया ना TNB lymphocytes, कल वाले एग्जाम में आया. सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने कौन सा वैक्सीन लॉन्च किया, पिछले साल भी दे वर आस्किंग समथिंग अबाउट माइटोकॉन्ड्रिया. सो आई डोंट नो इफ दैट इज बिकॉज ऑफ कोविड, बट दे आर आस्किंग 3-4 क्वेश्चंस ऑफ बायोलॉजी. सो फॉर अस इट वॉज ओके, बट फॉर यू इट मे नॉट बी दैट ओके. 11th क्लास की बायो की एनसीईआरटी आती है, ठीक है, उसके कुछ चैप्टर्स कर लीजिएगा. मेक श्योर कि आपको पता हो कि प्लांट सेल एनिमल सेल में क्या डिफरेंस है, व्हाट इज वायरस, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन वायरस एंड बैक्टीरिया, राइट, व्हाट इज प्रायोन, ऑल दैट इज गिवन इन 11th क्लास एनसीईआरटी. तो ज्यादा डिटेल नहीं करना है, बेसिक्स आपको पता होना चाहिए. व्हाट इज राइबोसोम, व्हाट इज माइटोकॉन्ड्रिया, व्हाट इज अ सेल, सेल के अंदर के ऑर्गेनेल्स क्या है, इन चीजों को 11th क्लास के एनसीईआरटी से देख लीजिए. 12th क्लास की बायो की एनसीईआरटी के लास्ट के 4 चैप्टर्स यू डू. These days they have stopped asking questions from last 2 or 3 years, but I am quite sure that they can ask something in the near future. So this is about science and tech. उसके अलावा science and tech जो है physics chemistry core आपको नहीं पढ़नी है. अभी तक they don't ask any question, but if there is a question, I think it's okay. Don't read physics and chemistry NCERTs of 11th and 12th class. I don't support that. Biology you read just to get the overview of basic biological concepts. उसके अलावा डू करंट अफेयर्स ऑफ साइंस एंड टेक. टेक्नोलॉजी इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओपन सोर्स कोड, आरोग्य सेतु वॉज इन यूज बिकॉज ऑफ दैट, यू माइट नॉट बी अवेयर ऑफ इट. आरोग्य ओपन सोर्स कोड क्या होता है, ये बहुत न्यूज में था. उसके अलावा जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, वाईफाई क्या है, लाईफाई क्या है, ठीक है, वोल्टे क्या है, 5G क्या है, 3G क्या है. टेक्नोलॉजी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो करंट अफेयर से आपका कवर हो जाएगा. तो साइंस एंड टेक के लिए आप इसका ध्यान रखिएगा, ठीक है. उसके अलावा एनवायरनमेंट से बहुत क्वेश्चंस आते हैं बिकॉज ऑफ द इंडियन फॉरेस्ट सर्विस एग्जामिनेशन दैट इज कंबाइंड विद द सिविल सर्विसेज एग्जाम. एंड जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जैसे ग्लोबल वार्मिंग, क्लाइमेट चेंज, फ्लोरा एंड फौना. रिमेंबर देयर वाज अ पेपर क्वेश्चन यस्टरडे, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ बर्ड, राइट, सो व्हाट इज द आंसर.
गोल्डन मशीर इज द आंसर, इट इज अ फिश. ये आपने ये पढ़ेंगे, गोल्डन मशीर इज अ वेरी फेमस फिश. मैंने जब एग्जाम दिया था तो आई रिमेम्बर देयर वाज अ क्वेश्चन, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ बर्ड, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज अ बर्ड, सॉरी. सो इट वाज सम थ्रोटेड बुलबुल, आई रिमेम्बर द आंसर, है ना. तो दे विल आस्क यू सम दीज काइंड ऑफ क्वेश्चंस. सो फ्लोरा एंड फौना इज इंपॉर्टेंट, ठीक है. सो मेक श्योर दैट यू हैव समवेयर मेड द लिस्ट ऑफ नेशनल पार्क, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज. थोड़ा मैप बेस्ड कीजिएगा, देन यू विल बी एबल टू रिमेम्बर मोर. फॉर एग्जाम्पल वेटलैंड्स जो हैं वो कहाँ कहाँ हैं. तो येस्टरडे देर वॉज अ क्वेश्चन एंड मैच द फॉलोइंग, राइट. वेर आर द वेटलैंड्स लोकेटेड. नाउ सी हाउ यूपीएससी फ्रेम्स द क्वेश्चन. दीज डेज रामसर साइट्स आर इन वेरी मच न्यूज, बिकॉज आई थिंक अभी मोर देन 45 वेटलैंड्स हो गए हैं. इफ यू विल रीड अबाउट वेटलैंड्स, यू विल कम टू नो दैट दीज डेज मेनी वेटलैंड्स आर बींग डिक्लेयर ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस. नाउ दे आर नॉट आस्किंग यू द न्यूअर वंस, दे आर गोइंग टू सम पार्ट ऑफ थियरी एंड दे आर आस्किंग यू वेटलैंड्स दैट हैव एग्जिस्टेड फॉर ऑलमोस्ट 10 to 15 years. So this is a hint, if there is something in current news, you must go back and look at the history of that topic and then try to find out answer to it also. So wetlands, national park, biosphere reserves, inko map pe kijiyega, theek hai. Do it on map, make a map of India and then mark all these, just mark all these national park and wildlife sanctuaries and revise it before your exams. So that will cover environment. Mein environmental legislations jo hain, those are very important. Wildlife Protection Act, Environmental Protection Act. So UPSC keeps on asking some or the other question. Apart from that, the greenhouse gases. Yesterday also they have asked a question. Rice, which is the source of NO2 and methane. Right, so rice I think is the answer. So they ask you all these questions. So जो भी air quality index एक चीज है वो आप पढ़ेंगे कुछ दिनों में, तो उसमें जो जितने भी pollutants हैं, NO2, sulfur dioxide, carbon dioxide, तो make sure that you know about those pollutants, उनका source क्या है उसके बारे में पता होना चाहिए, उनका effect क्या है उसके बारे में पता होना चाहिए. तो ऐसे प्रिपेयर कीजिए, पास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स उठाइए, 2013 के बाद के प्रीलिम्स के लिए भी कह रही हूँ, और उसको पढ़िए बार बार. आपको नहीं पता आंसर, उसका सलूशन पढ़िए और देखिए कि क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं. और ऐसे करके आप क्या करें कि हर एक सब्जेक्ट में जो थीम्स हैं उनको आप बाहर लेके आए. सी व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, आप अगर एंशियंट हिस्ट्री का पेपर उठाएंगे तो यू विल कम टू नो दैट अशोका इज अ फेवरेट टॉपिक ऑफ यूपीएससी. दे विल आस्क यू समथिंग अबाउट अशोका, इंस्क्रिप्शन कहाँ है, एवरी ईयर द आंसर इज अशोका. ओके, सच टाइप ऑफ क्वेश्चन. लास्ट येस्टरडे आल्सो दे हैव आस्क्ड वन क्वेश्चन, है ना, कि अशोका इंस्क्रिप्शन कहाँ पे. यू सी द क्वेश्चन पेपर ऑफ लास्ट 7 years, अशोका इज वेरी इंपॉर्टेंट. रीड अबाउट अशोकास धम्मा, है ना, अशोकास धम्मा क्या होता है अभी नहीं पता होगा शायद आपको. एनसीईआरटी में जाएंगे, दिस इज क्वाइट अ यंग बैच, सो यू नो एक्चुअली वर्चुअली वेरी लिटिल थिंग्स. ओके, तो अशोका के बारे में यू ट्राई टू नो अबाउट थिंग्स. नाउ हाउ यू नो दैट अशोका इज इंपॉर्टेंट, बाय लुकिंग एट द पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर. अदर इंपॉर्टेंट फिगर इज कृष्णदेवराय, विजयनगर अंपायर, राइट. सो अभी पढ़ेंगे आप उसके बारे में. तो ऐसे प्रिपेयर कीजिए, पूरी हिस्ट्री पढ़ने के लिए आप नहीं है यहाँ पे, यू डोंट हैव दैट मच ऑफ टाइम. So don't do that. What you do, कि आप जो है question papers को देखिए, themes को निकालिए, अशोका के बारे में पढ़ लीजिए, अशोका inscriptions के बारे में पढ़ लीजिए, अशोका की धम्मा क्या है उसके बारे में you read, then you pick out कृष्णदेवराय. So you read about विजयनगर empire, you read about the monuments of विजयनगर empire, literature of विजयनगर empire. If you do your preparation like this, you will be very comfortable in your exam. Don't think you will be able to cover entire ancient history from Indus Valley civilization to Harshvardhana's time, and after that the medieval period sets in. So if you do this, you will be in a comfortable position. Now this theme based preparation applies also to modern history. Modern history mein every year there is a question on constitutional provisions, Government of India Act, जितने भी आए हैं 1909, 1919, तो उनको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, उनका आप एक सेट रखिए, एक जगह पे कंपाइल्ड मटेरियल रखिए कि मुझे इससे रिवाइज करना है. फिर वो जनरली आपको पर्सनालिटीज के बारे में बहुत पूछते हैं. येस्टरडे देयर वाज अ क्वेश्चन, व्हाट वाज द क्वेश्चन, एनीबॉडी रिमेंबर्स, देयर वाज सम क्वेश्चन ऑन गदर पार्टी, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज एसोसिएटेड. इट्स अ वेरी कॉमन क्वेश्चन, इफ यू हैव रेड अबाउट पर्सनालिटीज यू विल नो अबाउट इट. So make sure that you have a list of all these famous personalities. Then famous sessions of Indian National Congress. एक लिस्ट उसकी आपके पास होनी चाहिए. किताब से पढ़ते हैं ठीक है, नहीं पढ़ते हैं तो बना के रख लीजिए.
एंड ऐसे अगर आप करेंगे ना तो एवरी सब्जेक्ट में यू हैव सर्टेन थीम्स एंड एट द एंड ऑफ योर प्रेपरेशन यू विल हैव सम 40-50 थीम्स राइट एंड रिवाइज दोस 40-50 थीम्स बिफोर प्रीलिम्स. And let me tell you, in my, I think, 2020 attempt, I have not read any current affairs magazine. I did not read, I read it, of course, at the end of the month. But exam ke pehle mere paas samay nahi tha, toh maine nahi padha. Par mere paas na ye segregate kiya hua tha, ki ye 40-50 themes the mere paas. Toh maine usko, I went by reading it and I was able to clear prelims nicely. Of course, I had practiced a lot of test papers, which is very important for prelims. But make sure that your basic is very strong. Your static portion is strong. And usko aap combine kijiye current affairs ke saath. Theek hai? So, aap 8-9 mahine ka you see current affairs, that is enough. But your static should be very good. Economy mein, polity mein khas kar, geography ke basic concepts. Right? Ocean currents ke baare mein aap padhenge. To wo kya hai? Agar ye saari basics aapki achhi hai abhi se, to that will help you a lot. In your preparation. So make sure that you go. It's an intensive process, but bring out those themes. I have also uploaded certain themes on, there is a Telegram channel that I have made. So usme I will put it today. So if you want, you can visit it. But yes, make sure that aap bhi usko khud se add kare. Aapko jo bhi important lagta hai. So make sure that you add in that. So prelims is quite simple in this way. If you have your static good, practiced well, and if you have done preparation according to what UPSC asks, then you will be very comfortably clearing prelims. ठीक है? CSAT मैंने आपको बता दिया. Please prepare it. If you are weak, join a class, do from some mentor, anything you want to do. If you are already good at it, it is very good. Then you give a little lesser time, but make sure that you do it. So prelims I told, mains में सिलेबस जो है यानी कि जो सोर्स है वो ऑलमोस्ट सेम ही रहेगा. मेंस की जो स्ट्रैटेजी है वो थोड़ी चेंज है. वहां आप थोड़ा फैक्चुअल पढ़ते हैं, यहाँ आपको आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी. तो मेंस में जो करंट अफेयर्स है उसका एक अलग यूजफुलनेस है. जो मेंस का पेपर होता है वो ओरिएंटेड होता है टुवर्ड्स करंट अफेयर्स. आपने इस बार का पेपर अगर देखा है, जस्ट गो एंड हैव अ लुक एट इट, पेपर 2 and 3. सो यू विल कम टू नो दैट पेपर 2 and 3 जो है उसमें बहुत क्वेश्चंस हैं. हमारा एग्जाम वाज इन जनवरी, दे हैव गिवन यू क्वेश्चंस ऑफ नवंबर आल्सो, द ग्लासगो समिट, the air quality parameters that were revised by WHO. Yesterday they asked a question also in prelims. So that question came in mains also. Mains में हमें लिखना था, कल आपको उन्होंने elimination technique के through पूछ लिया. तो make sure that आपने current affairs को अच्छे से किया है. If you have prepared in an integrated way, you will have both prelims and mains prepared. And then at the end of the day, when you go for your mains, you will be confident. Make sure that अगर आप में से कई लोग इस बार तो आपने exam दिया नहीं होगा, 2023 में you will write, है ना? So make sure that at least you have written 2 papers in 6 hours. Are you getting? For example, exam जैसे आपका 15 days के बाद है, तो 15 or 20 days before the examination, in your house or in test series wherever you go, write for 6 hours. 6 hours तक लिखना होता है मेंस में, रोज लिखना होता है 3 दिन के लिए. ठीक है, वहां बहुत मेंटल फटीग आएगा आपको नहीं तो. सो मेक श्योर दैट आपने 3 घंटा लिखा, 9 से 12, 1 घंटे का ब्रेक लीजिए, 2 बजे से 5 तक फिर से लिखिए. ठीक है, एटलीस्ट बार बार नहीं करना, आप नहीं कर पाएंगे हमेशा, आई नो, बट एटलीस्ट 2-3 पेपर ऐसे लिखिए. इट विल मेक यू इन यू नो एग्जामिनेशन मोड. व्हेन यू विल गो एंड राइट योर मेंस पेपर, आपको लगेगा कि ये तीसरा या चौथा मेरा मॉक है, मेरा मॉक टेस्ट सीरीज है. यू विल डेवलप अ हैबिट ऑफ दैट. ठीक है, सो प्रैक्टिस वेल फॉर योर मेंस. मेक श्योर एट दिस स्टेज ऑफ योर प्रिपरेशन, दोज ऑफ यू हु हैव जस्ट स्टार्टेड, योर स्टैटिक पोर्शन हैज टू बी गुड. तो अभी तो बिल्कुल आप स्टैटिक पोर्शन पे ध्यान दीजिए. आपको क्लास में जो भी पढ़ाया जाता है, सिंस यू हैव ज्वाइंड ऑलरेडी अ कोचिंग इंस्टीट्यूट, आई विल नॉट एडवाइस यू टू स्किप द क्लासेस. ठीक है, आप आइए एंड क्लासेस को अटेंड कीजिए. व्हाटएवर दे से, मेक श्योर दैट सिंस ऑलरेडी यू हैव इन्वेस्टेड, सो नाउ देयर इज नो पॉइंट टॉकिंग अबाउट utility of not coming to the class, because I assume that all of you want to come to the class. So make sure that you come to the class and make sure that you have written and revised and listened to everything that the teachers have told you over here. Go back, don't keep it pending. उस दिन का उस दिन ही आपको खत्म करना है. अगर 2.5 घंटे क्लास में पढ़ाई करते हैं तो 1-1.5 घंटा समय घर में जाके दीजिए, उसको पढ़िए फिर से. आपको कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट मिलता है इंटरनेट से तो उसको ऐड कर दीजिए अपने नोट्स के साथ और डेली कीजिए. लेट मी मेक यू श्योर दैट 9 मंथ्स के बाद आपके पास बहुत अच्छा नॉलेज बेस हो जाएगा बेसिक्स का. ठीक है, बट डोंट कीप इट पेंडिंग. अगर आज आपको इन्फ्लेशन, फॉर एग्जाम्पल, इन्फ्लेशन इज अ टॉपिक विच इज
क्वाइट पॉपुलर विथ यूपीएससी. आपको क्लास में अगर पढ़ाया है तो आप घर पे जाइए और उसको अच्छे से पढ़िए, 2-3 घंटा लगा के, 1-2 दिन भी लगता है तो उसको लगाइए, कंप्लीट इट. अगर आप 10 दिन के बाद उस इन्फ्लेशन को पढ़ने जाएंगे ना, यू विल नॉट रिमेम्बर व्हाट वाज टॉट इन द क्लास. आई से दिस फॉर यू पीपल हु हैव जस्ट स्टार्टेड योर प्रिपरेशन. This does not apply to people who have already given one or two attempts. But for you, make sure that आपने जो आज पढ़ा उसे आप घर पे जाके उसको रिवाइज कीजिए and progress like that. हर दिन जो पढ़ाते हैं यहाँ पे उसको आप रूम पे जाइए और पढ़िए. कुछ आपको नहीं समझ में आया, take the help of internet, YouTube or ask your teachers, whatever. But don't keep it pending. So that is my first advice for you. My second advice is please pick up your past year question papers of both prelims and mains. And please do at least 2-3 mains का question. And at least 10-15 prelims ka question. It does not matter at this point of time. I know that you don't have any sufficient knowledge base. Koi nahi, aap Google pe jaiye, just type those questions and try to get ki answers kya hai. See what will happen. It is not ki ye jo abhi aap practice karenge, usse you will be able to do good in mains. You will be able to do good in mains only when you have knowledge of all subjects and you integrate this preparation together. But in this process, while you will be doing this from the very first day, looking at past year question papers, your mind will be trained so as to figure out what are the important topics for UPSC. And you will not have to go and ask somebody, ki sir, isme kya padhna hai, ya ma'am, isme kya padhai karni hai. Wo aapko khud hi pata chalega. To past year question papers, aapko dono ke dekhna hai. Answer writing practice, maine aapko pehle hi bata diya. Aap evaluate kar lijiye, aap kis paydan pe hain. If your writing skills are good, there is no need for you to start answer writing as of now because you have virtually read nothing. But if your answer writing skills are poor, you don't know how to write, you have not written for 5 or 6 years, then you might pick up some current affairs question from the portals that are online. Vajiram also gives, I think, and you can start practicing that question also. It is completely a personal discretion. So please curate it according to what you think. So this is my second advice for you. Thirdly, don't miss classes, I have already told you. And lastly, I am a doctor. I would say that take care of your mental health. Theek hai? This examination is very cumbersome. It has a lot of emotional investment, physical investment, mental investment. So make sure that your emotional health is okay. Your mental health is good. Talk to your friends. You have made your friends over here also. Some of you must have made. I did not make. So I will not advise you to do, but if you want to make some good friends, you make some good friends. If you have somebody from college, from your home, your parents, talk to them. Please do that. है ना, health is the center. सारा चीज उसके around है. कोई भी exam हो, it is this exam. कोई इससे बड़ा exam हो, कोई फर्क नहीं पड़ता. अगर आपकी health अच्छी नहीं है, मैंने देखा है, इसलिए मैं आपको अपने personal experience से बता सकती हूँ. At the end of the day, people with so much of wealth and such a good position come to the hospital. And they don't know that they were diabetic for last 10 years. They have ignored their health, ignored blood pressure. And now it is such a bad scene to see them. You can do nothing to save them. So everything remains here only. I won't be sounding very philosophical, but ultimately that is the reality of life. Don't compromise your health. Be ambitious. You have taken a very good, a very brave task of competing for this exam. This exam is important. And the result, at least I'm not into the services yet. I am yet to tell you what my experience is like there. But yes, after the result, you will feel like king or queen of the world. Hai na, wo hota hai, but that is also temporary. It will stay for 8 to 10 days. Then you look ahead ki ab kya karna hai. Service mein bhi bahut competition hai. Achhe log chahiye jo achha karein. So there is a lot of competition here also. This is not the end of life, I would say. Make sure that your health is good. Whatever you do, even if not civil services, anything else, you will do wonders. So enjoy कीजिए process को. Don't make it as a burden कि क्या दे दिया, क्या कर रहे हैं, कैसे होगा. Don't think about goal right now. Think about the process. And there is one book of, I always say this, Atomic Habits. Have you heard? So those of you have not read, उसको जाके एक बार पढ़ लीजिए या सुन लीजिए. उसकी audio book भी है, YouTube पे भी available है, Audible पे भी है. उसको एक बार जाके सुनिएगा. I like that book. It's a very good book. So it will tell you a lot of concepts about how to break a habit, how to build a habit, what is the value of latent potential. You will be putting on a lot of effort and you will not see the results. But then all of a sudden, there is a day when you see the result. How does that happen? What is the boiling point of water? What is? Phir se bataiye. So will it boil at 99 degrees Celsius?
सो 99 से ठीक है, वी विल नॉट गो इन टू टेक्निकलिटीज, आई एम नॉट एन इंजीनियरिंग स्टूडेंट, बट आई एम जस्ट सिंप्लीफाइंग. देर इज अ पर्टिकुलर टाइम फॉर एवरीथिंग टू हैपन. There is some investment that is needed. अगर आपने उस water को 99 तक भी boil किया, वो नहीं boil करेगा. लेकिन आपने एक degree और बढ़ा दिया, तो वो boil करेगा. आप समझ रहे हैं? तो 99 तक boil करते करते आप सोचेंगे कि कुछ result ही नहीं है, मैं क्या कर रहा हूँ. But you don't know कि आप सिर्फ एक step दूर हैं from what you want to achieve, right? So this happens in life. This happens in this exam also. So put your persistent effort. There will be months and maybe years when you will not have any result. बट इट इज जस्ट अबाउट दैट वन लास्ट माइल, है ना, तो उसको कवर करना है आपको. एंड अल्टीमेटली आई ऑलवेज से दिस, आई हैव सेड दिस, टेक केयर ऑफ योर हेल्थ, है ना. इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम, सम पीपल डेवलप डायबिटीज, यू नो दे आर हैविंग हाई ब्लड शुगर, आई नो पीपल दे डू इट. सम पीपल हैव हाइपरटेंशन इन दिस एज ग्रुप 25-26. मेक श्योर दैट यू गेट चेक, यू कंसल्ट सम डॉक्टर, यू कीप यू नो अवेयर ऑफ योर मेंटल हेल्थ. एंड वॉट आर द साइंस ऑफ यू नो पुअर मेंटल हेल्थ? You will not like to talk to somebody. You will feel not, you know, getting out of your bed. You will get up early at 4 o'clock in the morning. And this happens. And there is nothing to laugh, my dear. It's a very important topic. So that happens. You don't know the gravity of the situation. Unfortunately, we live in a society where mental health is not given that importance. And I have seen many people because of this. So that is why this is also one of my personal tasks. I go and tell this everywhere that you should take care of. Anytime these types of symptoms are coming to you, make sure that you consult somebody, consult a doctor, consult your elders, and come out of this. And then again, start preparing. जब आप ठीक हो जाएं, तो उसके बाद आपको तैयारी करनी है, जो भी आप करेंगे. ठीक है, सो दैट pretty sums up. And you are very young in this preparation. Don't take a lot of toll. I will not go into a lot detail because आपको नहीं समझ में आएगा अभी. अभी आप तैयारी जो है वो शुरू कीजिए, जैसा मैंने आपको बताया. क्लासेस कीजिए, NCERTs पढ़िए, स्टैटिक पोर्शन को अच्छा कीजिए, न्यूज़पेपर को मत छोड़िए. हाउ मेनी ऑफ यू रीड डेली? डेली नॉट इवन अ सिंगल डे आपने मिस नहीं किया. यस, न्यूज प्लीज डोंट मिस न्यूज़पेपर्स, इट इज नॉट नेगोशिएबल. ठीक है, हिंदू पढ़िए, इंडियन एक्सप्रेस का एक्सप्लेन्ड पेज आता है, ठीक है, उसको पढ़िए और खुद से पढ़िए. आप वेट मत कीजिए कि कोई कंपाइल करके देगा, किसी इंस्टीट्यूट के साइट पे आएगा. ठीक है, आप खुद से पेपर निकालिए, पढ़िए. स्टार्टिंग में आपको 4 घंटे लगेंगे, 3 घंटे लगेंगे, इट डज नॉट मैटर. बट धीरे धीरे 6 months, 7 months, जब आपको ये पता चलेगा ना कि न्यूज इवोल्यूशन में है, आपका बेसिक बिल्डअप हो जाएगा, तो दैट टाइम विल रिड्यूस टू 1 hour और 2 hours, वट एवर टाइम इट टेक्स. Read newspaper, learn how to read newspaper by taking help of some YouTube videos, and then in 6 months time you will be very conversant with it. You will be able to read newspapers nicely. I would also like to give you one tip over here. I don't know how much it will suit you. I used to do it. So you know, Indian Express me, I have specially seen these days the Hindu has also come out. They generally discuss 1 or 2 articles daily. Explained के जैसा कुछ दिनों से they are doing, they did not do it earlier. That is because of Indian Express, I think. So these newspapers are also very competitive, you see. So in Hindu looks at what the Indian Express does. And I say this because Indian Express में एक opportunity होती है. अगर आपको कोई topic पढ़ना है ना, तो उसके explained पे आप जाके उन्हें mail कर दीजिए, तो वो topic paper में निकाल के लाते हैं. वो they know that basically UPSC aspirants are reading this. I have done that many a times, and they come out with very good analysis. ठीक है, they respond also quite quickly. So now, in fact, the newspaper is also, it is very good. It is good for the aspirants. They come out with very good material. So make sure that you read Hindu and Indian Express. And खासकर हिंदू को अगर आपने मान लीजिए अपना basic newspaper बनाया है, Indian Express को भी बना सकते हैं. तो make sure कि Indian Express का जो editorial और explained का page है, उसको आप बहुत अच्छे से पढ़ें. और उसमें अगर कोई news item आपको बहुत important लगता है, मैं online पढ़ती थी, तो I used to have a स्नैपशॉट ऑफ इट, मैं उसको क्लिक कर लेती थी टैबलेट से. सो मुझे लगता है कि एट द एंड ऑफ यू नो बिफोर माई प्रिलिम्स आई हैड सम 100 सच डॉक्यूमेंट्स, मतलब फोटोज बेसिकली, तो मैं उसको रिवाइज करती थी. देर वॉज वन क्वेश्चन ऑन दिस परोल एंड लास्ट ईयर इन माई प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन, दैट वॉज फ्रॉम इंडियन एक्सप्रेस, आई रिमेंबर. I have read it from that page. अब वो source तो obviously UPSC का कोई एक source नहीं है, but since I read it, I found it useful. तो मुझे लगता है कि there was one question about is there some minimum time fixed for the sitting of parliament? I remember that I had read it in Indian Express. तो अगर आप newspapers are non-negotiable, please read newspapers nicely. If you want to follow this method of very important topics being clipped,
You can click it. Don't make notes out of newspapers. It becomes very, very messy. Again, it's my personal take. You see what, you know, what is good to you in the mean course of time. I did not make notes, but I used to keep those screenshots. I had some 100, 120 ke aaspaas honge. Toh maine usko revise kar liya tha prelims ke pehle. ठीक है, और वो हेल्पफुल होता है. इंडियन एक्सप्रेस में तो काफी अच्छा आता है, अभी भी आता होगा. सो न्यूज़पेपर्स आपको रोज पढ़ना है. न्यूज़पेपर विल डेवलप योर वोकैबुलरी. आपके सीसैट में कॉम्प्रिहेंशन का भी जो पार्ट है वो न्यूज़पेपर से कवर होता है. मेनी पैसेजेस दैट दे पिक अप आर फ्रॉम हिंदू एंड इंडियन एक्सप्रेस. ठीक है, तो अगर आपने उसको अच्छे से पढ़ा है तो आपका जो कॉम्प्रिहेंशन है सीसैट का वो भी साथ के साथ तैयार होता रहेगा. So this is what interview stage, you know, I got very good marks this time, but theek hai, interview ke bare mein, I think we can talk later. You prepare for your prelims and mains, that is the crux of this exam. Interview ki preparation iske saath hi hoti hai. उसमें फिर आपको DAF है, DAF भरना होता है, DAF की बहुत डिटेल्ड प्रेपरेशन चाहिए, है ना. तो उसकी प्रेपरेशन करनी है. आपके नाम का मतलब क्या है, आपके नाम से और क्या पर्सनालिटीज हैं, दे आस्क यू, देन आपका होम टाउन, आपका होम स्टेट, दैट कम्स एट अ लेटर स्टेज. ओके, सो बट रिमेंबर, आई मे नॉट बी देयर टू टॉक टू यू मे बी एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, बट वेन एवर यू गिव इंटरव्यू योर DAF. Don't think that interview is about going and just sitting in front of the board. Interview is can be prepared a lot. So while I was going to my interview, I was quite sure that I will get above 190. Matlab, I had prepared so well because my optional subject is not a scoring subject. We don't get more than 270 or 280. So I knew that if I have to get a good rank, I will have to manage it somewhere in my interview. So I had prepared very nicely for it. Whenever you clear your mains, don't wait for some mains result to come. If you are sure that somewhere you will be clearing mains, ठीक है, आप 4-5 दिन का, एक हफ्ते का ब्रेक लेके इंटरव्यू की तैयारी कीजिए, है ना. रोज 3-4 टॉपिक्स अपने DAF से उठाइए. आपका नाम क्या है, आपका होम स्टेट क्या है, आपका होम टाउन क्या है, और उसके साथ साथ करंट अफेयर्स जो भी 2-3 महीने में आएंगे. और मैंने तो 6 महीने का किया था इंटरव्यू के लिए भी, तो आप 6 महीने के करंट अफेयर्स और अपना DAF जो है अच्छे से प्रिपेयर करके जाइए. मॉक दीजिएगा उस समय 4-5. यू कैन ऑल्सो कम टू, I took one of the mocks also from Vajiram. There is one-on-one session with Ravindran sir also. So those people will give you good tips. So make sure that at that point of time in your preparation, DAF or mock ko combine kare, practice kare. Go to the interview board very confidently. You will not know answers to a lot of many questions. Say politely no. Don't lose your confidence. In one line, if I have to sum up what is this examination about, it is about how you survive your preparation. It is basically that aapko har ek stage mein UPSC will keep you under a lot of pressure situation and then see if you are able to break or if you are able to make something out of it. So this examination is about it. Simply, agar kisi ne pressure is exam ka jhel liya har stage pe, to wo aaj nahi to ek attempt, do attempt ke baad is exam ko qualify kar jayega. Theek hai? So please be brave. You have chosen a very, you know, daring thing to do. And I will wish you all the best. So let us take some questions for 15 minutes. Then I'll let you be free because I know you have to study a lot. Okay, so answer writing strategy was very simple. Introduction, body and conclusion. ठीक है, I did not go into these details because see, you are a very fresh batch. So maybe if you listen to some topper's talk, we have a lot of topper's talk even on YouTube. I have also given. So 6-7 महीने के बाद उसको सुनिएगा जाके, जब आपने थोड़ा पढ़ाई कर लिया हो. At that point of time, इतना sense it will not make, but I'll answer your question. So my strategy was about introduction, body and conclusion. तो ये follow किया करते थे. And make sure कि जिस भी question में you can draw some diagram, some flow chart, something of that sort, line diagram, that will give you half a mark extra in each question. ठीक है, so IBC is the format, combine it with some diagram, try to include the recommendations of committee. If it is a polity answer, try to include some articles. जब mains की तैयारी करेंगे तो make list of one list of very important articles. ठीक है, and then revise those articles before your mains examination. And उसके अलावा जो questions जो है, तो ये format है, but see, telling about answer writing to people who have not started will not make a lot of sense. Answer writing is something जो आपको तभी समझ में आएगी जब आप उसे खुद से करेंगे. And it is not a rocket science. Prelims निकाल लीजिए, अगर आपने तैयारी अच्छे से करी होगी और मेहनत अच्छे से करी है तो mains में you will have good scores. But provided that आपने तैयारी अच्छे से करी है, it is not a game of luck, at least mains. सो मेक श्योर दैट वो आप करें मेंस के लिए. आंसर जो है वो धीरे धीरे इंप्रूव होगा. पहले आप बहुत खराब आंसर्स लिखेंगे,
इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम आपके आंसर्स इंप्रूव होंगे. इनिशियली टाइम लिमिट भी आप नहीं फॉलो कर पाएंगे, इट इज ओके. इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम आफ्टर 8 मिनट्स, आफ्टर सॉरी 8 मंथ्स, 6 मंथ्स, 4 मंथ्स, जो भी डिपेंडिंग अपॉन द लर्निंग कर्व ऑफ योर्स, देन यू विल बी एबल टू कंप्लीट द पेपर. एंड वन टिप इज प्लीज मेक श्योर दैट इन मेन एग्जामिनेशन यू कंप्लीट द पेपर. ठीक है, 3 घंटे में 20 क्वेश्चंस तो लिखना ही है आपको. आई नो सम पीपल हु डू क्लियर एग्जाम ऑल्सो बाय अटेम्प्टिंग यू नो 19 or 18 questions, बट दैट इज रेयर. मोस्ट पीपल दैट यू विल फाइंड क्लियरिंग द एग्जाम हैव अटेम्प्टेड 20 questions इन 3 hours. सो मेक योर प्रैक्टिस लाइक दैट. प्रैक्टिस करेंगे तो आ जाएगा. जो नहीं आते क्वेश्चंस, तो हर पेपर में आई थिंक मेंस में भी 2-3 questions आपको नहीं आएंगे, सबके साथ होता है. तो उसमें आपको क्या करना है, आपको जो भी पता है, फॉर एग्जाम्पल इस बार आप यू आर आस्किंग अबाउट भक्ति, फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ हिस्ट्री, राइट, भक्ति लिटरेचर विमेन सेंट्स पे जो क्वेश्चन था, वेल दैट आई नो दैट यू विल नो, दैट्स अ वेरी कॉमन क्वेश्चन. यू विल रीड अबाउट भक्ति सेंट्स, यू विल रीड अबाउट मीराबाई, यू विल रीड अबाउट यू नो लाल देड ऑफ हु रोट वाक्स, इट इज अ वेरी फेमस टॉपिक ऑफ प्रिलिम्स. उसमें आपको रेसिडुअल नॉलेज, भक्ति एंड सूफी मूवमेंट इज वैसे भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बोथ फॉर प्रीलिम्स एंड मेंस. तो मेंस के पहले भी भक्ति सूफी तो पढ़ के ही जाएंगे आप, ठीक है, डोंट वरी. जब प्रिपेयर करेंगे यू विल गेट टू नो. सो दैट इज नॉट एन आउट ऑफ द बॉक्स क्वेश्चन. आउट ऑफ द बॉक्स क्वेश्चन वॉज पर्शियन लिटरेचर, दैट वॉज आस्क्ड लास्ट ईयर. ठीक है, दैट इज समथिंग विच वी डोंट रीड, पर्शियन लिटरेचर. सो आई डोंट, इफ आई वॉज इन योर प्लेस, आई नो समथिंग लाइक की देर आर 2 or 3 books दैट आई रिमेम्बर. अकबर ट्रांसलेटेड मेनी रामायण एंड महाभारत इन टू पर्शियन, है ना. यस्टरडे ऑल्सो देर वॉज वन क्वेश्चन, है ना. तो रिमेंबर, आप ऐसे ही कुछ लिख दीजिए ना, कुछ इंट्रोडक्शन लिखिए दैट यू नो वट एवर इज द क्वेश्चन. तो राइट अ गुड इंट्रोडक्शन दैट द पर्शियन लिटरेचर इवॉल्व्ड ड्यूरिंग द फेजेस ऑफ मुगल एंड कॉन्ट्रीब्यूटेड अ लॉट टू द डेवलपमेंट ऑफ इंडियन हिस्ट्री. राइट समथिंग लाइक दिस, सम ऑफ द पॉइंट्स आर, एंड पेज भर दीजिए ऐसे क्वेश्चन में. मतलब अगर आप, इफ यू कैन फिल, सी आई एम सेइंग दिस, आई डिड नॉट राइट लास्ट ईयर्स मेंस. सत्यम गांधी सर रैंक 10th ना, उन्होंने इस क्वेश्चन का बड़ा अच्छा बताया था कि उनको 3 ही किताब के नाम याद थे उस क्वेश्चन में, और एक एक पेज पे उन्होंने 15 marks का ये क्वेश्चन था, तो एक पेज पे एक किताब का नाम लिख दिया उन्होंने, एंड ही गॉट गुड मार्क्स इन मेंस. डोंट राइट रॉन्ग, डोंट ब्लफ, एग्जामिनर इज वेरी वेरी स्मार्ट. ठीक है, बट इफ यू नो समथिंग प्रेजेंट इट इन सच अ फॉर्म दैट ठीक है वो दिखे कि कंटेंट क्या है. अगर आप भर सकते हैं पेज तो ठीक है. इस तरह के क्वेश्चन में इवन इफ यू लीव एंड जस्ट राइट 1-page answer, जस्ट राइट 2 or 3 books, दे विल गिव यू गुड मार्क्स. ठीक है, सो डोंट टेक इट इन लिटरल सेंस कि पन्ने भरने वाला एग्जाम ये बिल्कुल नहीं है. दिस एग्जामिनेशन इज वेरी मच कंटेंट ड्रिवन, बट फॉर 1 or 2 questions जहाँ पे कि आपको लगेगा कि कंटेंट नहीं है, वहां पे जितना आता है आप उतना ही लिखिए. सो दैट इज व्हाट आई वुड से. ओके, कंसिस्टेंसी तो आई थिंक यार आई सी इट कम्स फ्रॉम इनरमोस्ट. आई डोंट नो हाउ टू आंसर दैट. मतलब मुझे करना था, व्हाट ऑप्शन डिड आई हैव. My friends are doing their post-graduation and now they will be, they would have been 3 years senior to me if I did not clear the exam right now, and they are earning such a good handsome sum of money and I was preparing. So what option did I have? I had to prepare. I had chosen this on myself. Nobody told me to prepare for this exam. Even my parents were not initially supportive of why do you want to come to this, but I did it. सो कंसिस्टेंसी तो उसी से था कि मुझे करना है. और एक चीज आई वुड से, मुझे इस एग्जाम के सिलेबस में बहुत इंटरेस्ट था. सो आई रिमेम्बर दैट फॉर मोस्ट ऑफ माय प्रिपरेशन आई डिड नॉट इवन रियलाइज दैट आई वाज टू गेट सम आईएएस आईपीएस और सम सॉर्ट ऑफ सच प्रेस्टिजियस सर्विसेज. ठीक है, सो आई वॉज लाइक कि जो पढ़ते हैं आप मेडिकल साइंस में क्या होता है दैट यू गेट रिस्ट्रिक्टेड. आपको कुछ नहीं पता होता बाहर क्या चल रहा है. सो दैट वे आई थिंक मुझे लगता था कि दिस एग्जाम यू नो पॉलिटी ज्योग्राफी इकोनॉमी हिस्ट्री सब पता चल जाएगा आपको. मतलब यू विल बिकम वेरी स्कॉलर वेदर यू क्लियर दिस एग्जाम और नॉट, बट एट द एंड ऑफ दिस प्रेपरेशन यू विल बी वेरी वेल इन्फॉर्म्ड. दैट इज वॉट दिस एग्जामिनेशन इज अबाउट. सो आई एंजॉयड दिस प्रेपरेशन अलॉट. सो मोस्ट ऑफ द टाइम आई डिड नॉट रिमेंबर कि क्या मिलने वाला है. आई वॉज ओरिएंटेड कि प्रोसेस क्या है. सो दैट इज इम्पॉर्टेंट. मोटिवेशन आई डोंट बिलीव कि एक्सटर्नल मोटिवेशन ज्यादा इंपॉर्टेंट है. इट इज योर, देर इज नथिंग कॉल्ड मोटिवेशन एज सच इफ यू आस्क मी. इट इज योर डिसिप्लिन.
that is, your discipline, your dedication, your personality, that will combine to force you every day to prepare hard. In case you need some motivation, talk to your friends, talk to your families. If you have a certain good company, it's a very good thing. Nahi bhi hai, it does not matter. I never told anything that happened to me to even my parents. Kyunki main to yahan pe, I will be lesser happy by 1 degree. Usko, unko wo 10 degree lagega ki kya ho gaya. तो क्यों कर रहे हो, वापस आ जाओ, किसने करने बोला, अभी तुम्हारे पास इतना अच्छा करियर है. तो मैं तो नहीं बताती थी, मैंने नहीं बताया है, ठीक है. तो मैंने नहीं बताया, मैंने फिर भी सरवाइव किया. तो नहीं फर्क पड़ता अगर आपके पास कोई ऐसा नहीं भी है जिसे आप नहीं बता पाते, अगर है तो प्लीज शेयर एंड टेक केयर ऑफ योरसेल्फ एंड देन प्रिपेयर. दैट इज व्हाट आई वुड से. एनीथिंग एल्स? हाँ, सीसैट तो यार डेली प्रैक्टिस करो आप, मैंने आपको बताया. नहीं नहीं, सीसैट को कंप्लीट नहीं करना है मैम. सीसैट को क्या करना है ना, आपको रोज प्रैक्टिस करना है, ठीक है. आप बायोलॉजी बैकग्राउंड से हो ना, तो मैं आपको एडवाइस करूंगी कि रोज आप 1 घंटा सीसैट पढ़िए, है ना. आपको हेल्प चाहिए, आप हेल्प भी ले लीजिए. सी, आई विल नॉट हेजिटेट टू से व्हाट इज द ट्रूथ. सो आई हैव टेकन हेल्प, आई विल नॉट टेक द नेम, बट मैंने हेल्प लिया है. Whatever I felt I lacked guidance, I have taken help, external help, coaching's help, whatever I could. So yes, if you want, you take the help. If you can do it by yourself, you have some friend of maths, it is well and good. Lekin daily usko practice kijiye. Aur optional to I think aapko pehle complete karna chahiye, hai na. Abhi to aap, you are doing both na, optional aur GS bhi kar rahe honge saath saath. हाँ तो ठीक है, ज्यादा 70-30 का रेशियो रखें. मैंने ऐसे ही किया था, 70% टाइम गिफ्ट योर ऑप्शनल, 30% टू जीएस. 30% में द प्रायोरिटी इज व्हाट इज टॉट इन द क्लास, उसको आके आपको रिवाइज करना है, कॉम्प्रिहेंसिवली पढ़ना है. बाकी के 70% समय को आपको ऑप्शनल में देना है. और अभी चूंकि एग्जाम आपका 1 साल दूर है, तो आधा 1 घंटा भी सीसैट करेंगे, आपके लिए मैं बोल रही हूँ, बिकॉज आपका बैकग्राउंड नहीं है बिल्कुल, ठीक है. तो आधा 1 घंटा भी करेंगे तो इनफ है, ठीक है. सीसैट इज इम्पॉर्टेंट यार, बट इट इज नॉट दैट इम्पॉर्टेंट, ठीक है. ट्रेड ऑफ नहीं है, देर इज नो कंपैरिजन बिटवीन ऑप्शनल एंड सीसैट. ऑप्शनल इज अ वेरी बिग थिंग, इट इज योर इंटायर मेंस. सीसैट इज क्वालिफाइंग, एंड इफ यू प्रैक्टिस यू विल बी एबल टू क्वालिफाई. आई डिड नॉट प्रैक्टिस ना, आई जस्ट वेंट विदाउट सीइंग द पेपर. पेपर वॉज वेरी हार्ड लास्ट टाइम, सो ऑफकोर्स यू नो दैट इज अ वेरी एक्सपेक्टेड रिजल्ट, ठीक है. और कुछ? एथिक्स इज अबाउट, आप सिलेबस देख लीजिए, ठीक है. आपको जो क्लास में पढ़ाते हैं ना, विजेंद्र सर टेक्स द क्लास आई थिंक, राइट. हमारे समय में भी सर यूज टू टेक. तो जो पढ़ाते हैं उसको आप अच्छे से एक बार प्रिपेयर कीजिए, पढ़िए रोज, कंसेप्ट्स को क्लियर कीजिए. एथिक्स में ये बहुत इंपॉर्टेंट है. और उसके अलावा जो एथिक्स के की वर्ड्स हैं, आपने सुना होगा बहुत जगहों पर, स्टैंडर्ड प्रेपरेशन स्ट्रैटेजी है. की वर्ड्स की एक लिस्ट बनाइए, एग्जाम्पल्स लिख लीजिए. इंटीग्रिटी का मतलब क्या है, एप्टीट्यूड का मतलब क्या है, ऑनेस्टी का मतलब क्या है, कंसिस्टेंसी का मतलब क्या है, डेडिकेशन का मतलब क्या है. और कुछ अगर आप देखते हैं आसपास, तो वो आपका एग्जाम्पल रियल लाइफ से लेंगे तो अच्छा होगा. टेलीग्राम पे जाओगे तो तुम आपको ना वो मिलेगा, एक लिस्ट भी कई लोग कंपाइल करते हैं, मीनिंग ऑफ द वर्ड्स एंड एग्जाम्पल्स. शुभम सर ने भी आई थिंक पिछले साल एक लिस्ट डाली हुई है. He has compiled the meaning of the terms and gave examples. आप अपना add कर लीजिए, वो करना है. Ethics में practice कीजिएगा. Case study, theory questions, make sure that at least 5 to 6 tests of mains you are giving before attempting the actual paper. So this will suffice. Ethics is a very good paper. You will enjoy a lot. ठीक है, तो read it very nicely. Anything else? हाँ. Okay. Yes, yes, I think it's a good question. I will tell you about me. I have not visited even a single website in last 2.5 years. I was able to clear prelims both times. Of course, CSAT ke karan wo alag issue hai. But I had good marks in GS1. That is what you are concerned. So I did not read any government website. अभी आपको लगेगा कि थोड़ा पढ़ लेते हैं, बट ट्रस्ट मी, एज यू गो इन दिस प्रेपरेशन इतनी सारी चीजें आएंगी दैट वर्चुअली यू विल नॉट बी एबल टू कीप पेस. सो आई डोंट रेकमेंड. फॉलो योर न्यूज़पेपर, कंबाइन इट विद सम करंट अफेयर्स मैगजीन, दैट इज सफिशिएंट. देर इज नो नीड टू गो एंड डाउनलोड अ लॉट ऑफ मटीरियल फ्रॉम टेलीग्राम, ज्वाइन 3-4 टेलीग्राम चैनल्स. You don't need to do that. Visit government site, PIB, PRS. See, those are very good source, no doubt. But then this examination is very humongous. You will lose sight of it. So don't do that. Newspapers or current affairs will suffice. Then what about current affairs sources?
Current affairs, you follow newspaper, follow one magazine, either of Vajiram or any other institute you want. I have not read. Kurukshetra, I have not seen also, I don't know. Yojana, I have, I think, 6 or 7 mahino ka maine kiya hai, but I think it does not help that much. Theek hai, Yojana is a very good source, vaise, but current affairs magazine and newspaper will do, yaar. And you will have a lot of test series, you will have answer key of those test series, mains mein pooch rahe na aap. So those are very helpful. You don't need to bother yourself with these. If you have some time, then maybe you can spare. But first, focus on newspaper and current affairs magazine. ठीक है? How to manage time with classes and self-revision with university and all that stuff? No, I understand that, but there is no way. Time तो आपको देना ही पड़ेगा. There is no way out here. Cut your time from social life. Steadily it will come. Time you will have to give, and it comes gradually. So when you will do daily, I'm sure that you'll get hold of it. When is the right time to make those short notes? वो प्री और मेंस के बीच में, मेंस के लिए, प्री के लिए मैंने नहीं बनाई थी, ठीक है? सो मेंस के टाइम पे जो है आप बना लीजिए और रिवाइज कीजिए. नहीं भी बनाएंगे तो चलेगा, बट कुछ नोट्स होने चाहिए. नहीं, एनसीईआरटी देखो, स्टार्टिंग से करो. एनसीईआरटी में ना बेस तुम्हारा अच्छा बनेगा, ठीक है? और एनसीईआरटी के शॉर्ट नोट्स नहीं बना ले. एनसीईआरटी में ही जो मैंने तुम्हें एनसीईआरटी बताए ना, वो कम एनसीईआरटी है, मिला जुला के 8 या 10 एनसीईआरटी है. सारी नहीं पढ़नी है तो उनको पढ़ो, उसी में अंडरलाइन कर लो, ठीक है? 6 से 10 तक में सिर्फ हिस्ट्री की एनसीईआरटी पढ़नी है. ज्योग्राफी स्किप भी कर दोगे तो काम चलेगा. 6 to 10th की सिर्फ हिस्ट्री पढ़नी है. नो पॉलिटी, नो इकोनॉमी, नथिंग. ज्योग्राफी इफ यू वांट यू कैन रीड. सो हाउ मेनी, देर आर ओनली 6, 7, 10 4 एनसीईआरटी ऑफ हिस्ट्री. सो यू रीड इफ इट इज वेरी स्मॉल, यार बहुत सिंपल भी है तो उसमें अंडरलाइन कर लीजिएगा. ऐसे के लिए फिलोसफिकल टॉपिक्स जो है वो इम्पोर्टेंट है, ठीक है? अभी आपको जीएस वाला ऐसे नहीं आ रहा, पिछले इस बार तो बिल्कुल नहीं आया था, है ना? तो ऐसे की प्रैक्टिस कीजिए. मैंने मेंस लिखने के पहले, आई रिमेम्बर दैट मैंने 8 या 10 ऐसेज लिखे थे. तो ऐसे की प्रैक्टिस कीजिए, फिलोसफिकल टॉपिक्स को लिखिए, है ना? लाइक रियल इज रैशनल एंड रैशनल इज रियल, सच टाइप ऑफ टॉपिक्स. पिकअप फ्रॉम पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स ऑफ यूपीएससी एंड देन यू कैन, यू जस्ट राइट वॉट इज रिक्वायर्ड एंड ब्रेक कीजिए हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी. अगर ऐसे आपने ब्रेक किया ना तो कोई भी टॉपिक ब्रेक हो जाएगा, चाहे वो कितना भी फिलोसॉफिकल हो. फॉर एग्जाम्पल, देर आर बेटर प्रैक्टिसेस टू बेस्ट प्रैक्टिसेस, इस पे मैंने लिखा था. आई हैव 140 मार्क्स इन एसे दिस टाइम, विच इज अ वेरी गुड स्कोर. दिस टाइम पीपल हैव गॉट वेरी लेस स्कोर बिकॉज एसे वॉज रियली डिफिकल्ट. सो जस्ट ब्रेक दैट टॉपिक, देर आर बेटर प्रैक्टिसेस टू बेस्ट प्रैक्टिसेस. आप हिस्ट्री से एग्जाम्पल्स लीजिए. You tell about, you know, initially our freedom struggle was about moderate. You know, that was the best practice at that point of time. But when Mahatma Gandhi came, he introduced his own means. So that brought a change. Then again, you have some other people like Jawaharlal Nehru, Subhash Chandra Bose, who will come with some sort of, you know, left mindset. You know, aayenge, ek trend aayega left ka, socialism ka. So that changed. ठीक है? तो अभी यू विल नॉट अंडरस्टैंड व्हाट आई एम टेलिंग इज हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी, इन डायमेंशंस में इसको डाइसेक्ट करना है. ठीक है? अभी क्लासेस हैं तो आई थिंक वी शुड जस्ट स्टॉप इट ओवर हियर. ओके, ऑल द बेस्ट.